हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल गौरव स्पेस ग्रुप। तो इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं इंट्रोस और साउंड इफेक्ट लाइक में। जैसे कि मेरा वीडियो कभी स्टार्ट होता है तो इंट्रो के साथ एक स्पेसिफिक साउंड इफेक्ट रहता है, तो सब लोग के मन में रहता है भाई ये कैसे डाउनलोड कर लेता है। तो उसके लिए आपको चाहिए एक ऐप विडबिट, और वो ये देखिए ये, और ये आपको गूगल प्ले स्टोर से बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला। ये ऐप आपको स्पेसिफिकली गूगल क्रोम से डाउनलोड करना पड़ेगा, इसका एपीके वर्जन। तो जब विडबिट को ओपन करेंगे तो विडबिट को ओपन करने के बाद आप सर्च पे क्लिक करिए। सर्च पे क्लिक करने के बाद आप टाइप करिए एनसीएस। ये देखिए एनसीएस। अब जब टाइप करके सर्च पे क्लिक कर दीजिए तो एनसीएस, और फिर इधर ये देखिए एनसीएस का अलग अलग टाइप के वीडियोस मतलब साउंड इफेक्ट्स आ जाते हैं। तो आपको इसमें से जो भी साउंड इफेक्ट अच्छे लग रहे हैं आप उससे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि अगर समझिए मुझे ये साउंड इफेक्ट अच्छा लगा तो फिर मैं इस मतलब वो स्पेसिफिक लिंक पे क्लिक करूंगा, और ये जो आपको ऑप्शन दिख रहा है ये डाउनलोड के लिए ऑप्शन रहता है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो सॉन्ग रहेगा वो आपको MP3 में डाउनलोड करना है, क्योंकि अगर आप MP3 में डाउनलोड नहीं कर सकते तो आप मतलब साउंड इफेक्ट को फिर आपको मतलब कोई वीडियो में एंटर नहीं कर सकते। क्योंकि जैसे कि अब जैसे कि आपको ये साउंड इफेक्ट अच्छा लगा तो आप इस पर डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए, फिर गेट वीडियो इन्फो आएगा। तो जब आप गेट वीडियो इन्फो कर देंगे तो आप इधर आपको जो ऑप्शन दिख रहा है MP3, तो आप इस पर ही डाउनलोड करिए। जब आप MP3 में डाउनलोड कर लेंगे तो फिर आपको दिखाएगा टास्क एडेड। फिर आप सेटिंग्स पे जाके फिर आप फिर एक ऑप्शन इधर ये देखिए डाउनलोड का इधर ऑप्शन है, इधर आप क्लिक करिए डाउनलोड पे। जब आप क्लिक करेंगे तो आपको दिखाएगा ये देखिए ये डाउनलोड हो रहा है। तो ऐसे ही आप अलग अलग टाइप के मतलब सब डाउनलोड कर सकते हैं ट्रांस और वीडियोस। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है रिलेटेड टू वीडियो प्लीज़ कमेंट में डालिए। और अगर आप लाइक और सब्सक्राइब करेंगे तो आपको मैं ऐसे ही अलग अलग वीडियो दिखाते रहूँगा। और अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में डाल सकते हैं।